शांति। अव्यक्त बाप के डिवाइस बोल। दिलाराम बाप के दिल तखत जीत दिलरुबा बच्चों की निशानियां। आज दिल वाला बाप अपने दिलरुबा बच्चों से मिलने आए हैं। दिलाराम बाप की हर एक दिलरुबा अर्थात जिसके दिल में सदा दिलाराम की याद के मधुर साथ सुताई बजते रहते, ऐसी दिलरुबा दिलाराम बाप के दिल को अपने स्नेह के साज से जीतने वाली है। दिलाराम बाप भी ऐसे बच्चों को देख गुण गाते हैं। तो बाप के दिल जीत सो सुत माया जीत जगत जीत है ही। जैसे कोई हद के राज के तख्त को जीतते हैं, तो जीतना अर्थात तखत नशीन बनना। ऐसे जो बाप के दिल तखत को जीत लेते हैं, वो सुत ही सदा तखत नशीन रहते हैं। के दिल में सदा बाप है और बाप के दिल में सदा ऐसे विजयी बच्चा है। ऐसे दिल जीत बच्चे श्वासों श्वास अर्थात हर सेकंड सिवाय बाप और सेवा के और कोई गीत नहीं गाते हैं। सदा एक ही गीत बजता कि मेरा बाबा और मैं बाप का। इसको कहते हैं दिलाराम बाप के दिल तखत नशीन दिलरुबा। बाप दादा हर एक दिलरुबा बच्चों की सदा मधुर साज सुनते रहते हैं कि भिन्न भिन्न साज है या एक ही साज है। कभी कोई अपनी कमजोरी के भी गीत गाते हैं और कभी बाप के बजाय अपने भी गीत गाते हैं। बाप के महिमा के साथ अपनी महिमा भी आप करते हैं। बाप में आप है अर्थात बाप के महिमा में आपकी महिमा है ही। यथार्थ साज बाप के गीत गाना ही श्रेष्ठ साज है। जो दिल तकत जीत बच्चे हैं, उनके हर कदम में, दृष्टि में, बोल में, संबंध संपर्क में हर एक को बाप ही दिखाई देते हैं। चाहे मुख उसका हो, लेकिन शक्तिशाली स्नेह भरे बोल सुतः ही बाप को प्रत्यक्ष करेंगे कि यह बोल आत्मा के नहीं है, लेकिन श्रेष्ठ अथॉरिटी अर्थात सर्वशक्तिवान के बोल है। इनकी दृष्टि की रूहानियत रूहों को बाप की अनुभूति कराने वाली है। इनके कदम में परमात्म श्रेष्ठ मत के कदम है। ये साधारण व्यक्ति नहीं, लेकिन अव्यक्त फरिश्ते हैं। ऐसी अनुभूति कराने वाले को कहते हैं दिल जीत सो जगत जीत। वाणी से अनुभव कराना ये साधारण विधि है। वाणी से प्रभाव डालने वाली दुनिया में भी अनेक है, लेकिन आपके वाणी की विशेषता यही है कि आपके बोल बाप की याद दिलाते। बाप को प्रत्यक्ष करने की सिद्धि आत्माओं को सद्गति की राह दिखाती। यह न्यारापन है। अगर आपके महिमा कर ली कि बहुत अच्छा है, बोलने का आर्ट है या अथॉरिटी के बोल है, यह तो और आत्माओं की भी महिमा होती है। लेकिन आपके बोल बाप की महिमा अनुभव कराई। यह विशेषता प्रत्यक्षता का पर्दा खोलने का साधन है। तो जिसके दिल में सदा दिलाराम बाप है,
उनके मुख द्वारा भी दिल का आवाज दिलाराम को स्वतः ही प्रत्यक्ष करेगा। तो यह चेक करो अपने में कि हर कदम में, बोल में मेरे द्वारा बाप की प्रत्यक्षता होती है। मेरा बोल बाप से संबंध जोड़ने वाला बोल है, क्योंकि अभी लास्ट सेवा का पार्ट ही है प्रत्यक्षता का झंडा लहराना। मेरा हर कर्म श्रेष्ठ कर्म की गति सुनाने वाले बाप को प्रत्यक्ष करने वाला है। जिसके दिल में सदा बाप है वो स्वतः ही सन शोज फादर बाप को प्रत्यक्ष करने वाला समीप अर्थात समान बच्चा है। चारों ओर अभी यह आवाज गूंजे कि हमारा बाबा सिर्फ ब्रह्मा कुमारियों का बाबा नहीं, हमारा बाबा। जब यह आवाज गूंजेगा तभी स्वीट होम अर्थात परम धाम का गेट खुलेगा। क्योंकि जब हमारा बाबा कहे तब वो मुक्ति का वर्षा मिले। और आपके बाप के साथ साथ चाहे बाराती भी बन के चले, लेकिन सबको वापस जाना ही है, ले ही जाना है। हमारा बाबा आ गया। कम से कम यह आवाज कानों से सुनने, बुद्धि से जानने के अधिकारी तो बने। कोई भी वंचित न रह जाए। विश्व का बाप है तो विश्व की आत्माओं को इतनी अंजलि तो देनी है। आपने सागर को हप कर लिया, लेकिन वह एक बूंद के प्यासी, उन्हों को बूंद तो प्राप्त कराएंगे ना। इसके लिए क्या करना पड़े? हर कदम, हर बोल बाप को प्रत्यक्ष करने वाली हो, तब यह आवाज गूंजेगा। तो ऐसे बाप को प्रत्यक्ष करने वाले बच्चों को ही दिलाराम के दिलरुबा कहते हैं। जिसके दिल से एक ही बाप के साथ बजते हैं, तो ऐसे ही दिलरुबा बने हो ना। एक गीत गाओ तो दूसरे गीत स्वतः ही समाप्त हो जाएंगे। सिर्फ 2 शब्दों में खुशखबरी सुनाओ। ओके, रूह रिहान करो और गीत सुनाने के लिए टाइम नहीं दो, न दो न लो। खुशखबरी सुनाने में समय नहीं लगता है, लेकिन राम कथा सुनाने में टाइम लगता है। बाप दादा ऐसी बातों को राम कथा कहते हैं, कृष्ण कथा नहीं कहते। यह 14 कला वालों की कथा है, 16 कला वालों की नहीं। राम कथा करने वाले तो नहीं होना। अभी सेवा बहुत रही हुई है, अभी किया ही क्या है। सोचो 550 करोड़ आत्माएं हैं, कम से कम एक बूंद ही दो, लेकिन देना तो है। चाहे आपके भगत बने, चाहे आपकी प्रजा बने, देवता बनेंगे तो भी देना ही है। भक्ति में देव बन के पूजे जाएंगे, तो देंगे तब तो देवता समझ पूजेंगे। प्रजा भी तब मानेंगी जब कोई प्राप्ति होंगी। ऐसे ही कैसे मानेंगे कि आप माता पिता हो? राजा भी माता पिता ही है। दोनों ही रीत से दाता के बच्चे दाता बन देना है।
लेकिन देते हुए दाता की याद दिलानी है। समझा क्या करना है? यह नहीं समझो विदेश में अथवा देश में इतने सेंटर खुल गए, बहुत हो गया। लेकिन रहमदिल बाप के बच्चे हो ना, सभी अपने प्यासी भटके हुए भाई बहनों के ऊपर रहम करना है। किसी का उलहना नहीं रहना चाहिए। अच्छा, विदेश से भी बहुत आशिक आ गए हैं। जब बहुत आते हैं तो बांटना तो पड़ेगा ना, समय भी बांटना पड़े। रात को दिन तो बनाते ही हैं, और क्या करेंगे? इसमें भी महादानी बने। बाप का स्नेह नंबरवार होते भी सबसे नंबर वन है। कभी भी यह नहीं समझना कि मेरे से बाप का प्यार कम है और किसी से ज्यादा है। नहीं, सबसे ज्यादा है। मुख के बोल में कभी किसी से ज्यादा भी बोल लेते हैं, कभी कम भी होता, लेकिन दिल का प्यार बोल में नहीं बटता। बाप के नजरों में हर एक बच्चा नंबर वन है। अभी नंबर आउट कहाँ हुए हैं? जब तक आउट हो तब तक हर एक नंबर वन, कोई भी नंबर वन हो सकता है। सुनाया ना, नंबर वन तो ब्रह्मा सदा है ही। लेकिन फर्स्ट डिवीजन बाप के साथ फर्स्ट नंबर में आना, अर्थात फर्स्ट डिवीजन उन्हों को भी नंबर वन ही कहेंगे। तो जब तक फाइनल रिजल्ट आउट नहीं हुई है, तब तक बाप दादा चाहे जानते भी है कि वर्तमान समय के प्रमाण लास्ट है, लेकिन फिर भी लास्ट नहीं समझते। कभी भी लास्ट सो फर्स्ट बन सकता है, मार्जिन है। कभी कभी क्या होता है, जो बहुत तेज चलते हैं वह नजदीक पहुंचने पर थक जाते हैं और फिर धीरे धीरे चलते हैं, कभी रुकते नहीं, तरीके से फिर चलते हैं तो वह पहुंच जाते हैं। इसलिए अभी बाप की नजर में सब नंबर वन है। जब रिजल्ट आउट होंगी तब कहेंगे ये लास्ट है, ये फर्स्ट है, अभी नहीं कह सकते। इसलिए सिर्फ अपने में निश्चय रख उड़ते रहो। बाप दादा का आगे उड़ने का दिल का प्यार सभी से है। कभी दो शब्द किससे कम बोला तो कम प्यार नहीं है। दिल में भी बाप के प्यार के श्रेष्ठ शुभकामनाएं सदा बड़ी हुई है। दो बोल भी कहते उड़ते चलो, तो इसमें भी प्यार का सागर समाया हुआ है। कोई ये नहीं कह सकता है कि बाबा मुझे ज्यादा प्यार करता है। अगर कोई कहता है तो कहो मुझे आपसे भी ज्यादा करता है, और करते हैं। ऐसे ही नहीं कहते, सिर्फ दिल खुश करने के लिए नहीं कहते। बाप तो जानते हैं कितने भटके हुए, थके हुए, उलझे हुए फिर से 5,000 वर्ष की बाद मिले हैं। बाप ने ढूंढ ढूंढ कर निकाला है। साउथ, नॉर्थ, ईस्ट, वेस्ट सबसे निकाला है।
तो जिसको ढूँढ कर निकाला है तो उससे कितना प्यार होगा, नहीं तो ढूँढते ही नहीं। और सागर के पास प्यार की कमी है क्या? ये तो दिलाराम जाने कि हर एक का दिल से प्यार कितना है। क्या भी हो लेकिन प्यार में सभी पास हो। बाप से प्यार का सर्टिफिकेट तो बाप ने पहले ही दे दिया है। अच्छा, चारों ओर के अति स्नेह भरे दिल के साथ सुनाने वाले दिलाराम की दुल्रबाओं को सदा हर कर्म में सन शोज फादर करने वाले, सदा हर बोल द्वारा बाप से संबंध जोड़ने वाले, सदा अपने रूहानी दृष्टि से रूहों को बाप का अनुभव कराने वाले, ऐसे बाप को प्रत्यक्ष करने वाले, बाप के दिल तखत जीत, माया जीत, जगत जीत बच्चों को दिलाराम बाप का याद प्यार और नमस्ते। अभी बाबा की पर्सनल मुलाकात। याद की शक्ति सदा कार्य में आगे बढ़ाने वाली है। याद की शक्ति सदा के लिए शक्तिशाली बनाती है। याद की शक्ति की अनुभूति सर्वश्रेष्ठ अनुभूति है। यही शक्ति हर कार्य में सफलता का अनुभव कराती है। इस शक्ति के अनुभव से आगे बढ़ने वाली आत्मा हूँ। ये स्मृति में रखकर जितना आगे बढ़ना चाहो बढ़ सकते हो। इस शक्ति से विशेष सहयोग प्राप्त होता रहेगा। दूसरी पॉइंट, सदा हर कार्य करते स्वयं को साक्षी स्थिति में स्थित रख कार्य कराने वाली न्यारी आत्मा हूँ, ऐसा अनुभव करते हो। साक्षीपन की स्थिति सदा हर कार्य सहज सफल करती है। साक्षीपन की स्थिति कितनी प्यारी लगती है। साक्षी बन कार्य करने वाली आत्मा सदा न्यारी और बाप की प्यारी है। तो इसी अभ्यास से कर्म करने वाली अलौकिक आत्मा हूँ। अलौकिक अनुभूति करने वाली, अलौकिक जीवन, श्रेष्ठ जीवन वाली आत्मा हूँ। ये नशा रहता है ना, कर्म करते यही अभ्यास बढ़ाते रहो। यही अभ्यास कर्मातीत स्थिति को प्राप्त करा देगा। इसी अभ्यास को सदा आगे बढ़ाते, कर्म करते न्यारे और बाप के प्यारे रहना, इसको कहते हैं श्रेष्ठ आत्मा। तीसरी बात, सदा श्रेष्ठ खजानों से भरपूर आत्मा हूँ, ऐसा अनुभव करते हो जो अकुट खजानों से भरपूर होगा। उनको रूहानी नशा कितना होगा, क्योंकि सर्व खजानों से भरपूर हूँ। इस रूहानी खजाने से आगे बढ़ते चलो। सर्व खजानों से आत्मा को जगाए साथी बना देंगे तो भरपूर और शक्तिशाली आत्मा बन आगे बढ़ते रहेंगे। सदा बुद्धि में यह स्मृति रहती है ना
कि बाप करण करावनहार करा रहा है, हम निमित्त है। निमित्त बन करने वाले सदा हल्के रहते हैं, क्योंकि जिम्मेवार करावनहार बाप है। जब मैं करता हूँ, यह स्मृति रहती है तो भारी हो जाते हैं, और बाप करा रहा है तो हल्के रहते हैं। मैं निमित्त हूँ, कराने वाला करा रहा है, चलाने वाला चला रहा है। इसको कहते बेफिक्र बादशाह। तो करावनहार करा रहा है, इस विधि से सदा आगे बढ़ते रहो। 5वीं पॉइंट, बाप की छत्र छाया में रहने वाली श्रेष्ठ आत्मा हूँ। यही अनुभूति होती है। जो अभी छत्र छाया में रहते, वही छत्र छाया बनते हैं। तो छत्र छाया में रहने वाली भाग्यवान आत्मा हूँ, यह खुशी रहती है ना। छत्र छाया ही सेफ्टी का साधन है। इस छत्र छाया के अंदर कोई आ नहीं सकता। बाप के छत्र छाया के अंदर हूँ, ये चित्र सदा सामने रखो। सदा अपना रूहानी फरिश्ता स्वरूप स्मृति में रहता है। ब्रह्मन सो फरिश्ता, फरिश्ता सो देवता। यह पहेली हल कर ली है। पहेलियां हल करना आता है। सेकंड में ब्रह्म सो देवता, देवता सो चक्कर लगाते ब्रह्म, फिर देवता। तो हम सो हम की पहेली सदा बुद्धि में रहती है। जो पहेली हल करते, उन्हें ही प्राइज मिलती है। तो प्राइज मिली है ना, वो भविष्य में भी नहीं मिलेंगी। प्राइज में क्या मिला है? स्वयं बाप मिल गया, बाप के बन गए। भविष्य के राजाई के आगे यह प्राप्ति कितनी ऊंची है। तो सदा प्राइज लेने वाली श्रेष्ठ आत्मा हूँ। इसी नशे और खुशी से सदा आगे बढ़ते रहो। पहेली और प्राइज दोनों स्मृति में सदा रहे तो आगे सुता बढ़ते रहेंगे। 7वां नंबर, सदा दृढ़ता सफलता की चाबी है। इस विधि से वृद्धि को प्राप्त करने वाले श्रेष्ठ आत्मा हूँ, ऐसा अनुभव होता है। दृढ़ संकल्प की विशेषता कार्य में सहज सफल बनाए विशेष आत्मा बना देती है। और कोई भी कार्य में जब विशेष आत्मा बनते हैं, तो सबकी दुआएं स्वतः ही मिलती है। स्थूल में कोई दुआएं नहीं देता, लेकिन यह सूक्ष्म है, जिससे आत्मा में शक्ति भरती है और स्वोन्नति में सहज सफलता प्राप्त होती है। तो सदा दृढ़ता की महानता से सफलता को प्राप्त करने वाले और सर्व की दुआएं लेने वाली श्रेष्ठ आत्मा हूँ। इस स्मृति से आगे बढ़ते रहो। समझा? अभी वरदान है, रूहानियत की खशबे के आधार पर सर्व को परमात्म संदेश देने वाले
विश्व कल्याणकारी भव। रूहानियत की सर्व शक्तियाँ में धारण कर लो तो रूहानियत की कस्में सहज ही अनेक आत्माओं को अपने तरफ आकर्षित करेंगी। जैसे मनसा शक्ति से प्रकृति को तमो प्रधान से सतो प्रधान बनाते हो, वैसे अन्य विश्व की आत्माएँ जो आप लोगों के आगे नहीं आ सकेंगी, उनको दूर रहते हुए भी आप रूहानियत की शक्ति से बाप का परिचय व मुख्य संदेश दे सकेंगे। यह सूक्ष्म मशीनरी जो जब तेज करो तब अनेक तरफती हुई आत्माओं को अंजलि मिलेंगी और आप विश्व कल्याणकारी कहलाएंगे। लास्ट में स्लोगन है, अपने पास शुद्ध और श्रेष्ठ संकल्प सदा इमर्ज रखो तो व्यर्थ सुत मर्ज हो जाएंगे। समझा? ओम शांति